वेलकम ऑल। सीएनसी एंड ऑटोमेशन सब्जेक्ट में आज हम देखेंगे ऑटोमेशन एंड एनसी सिस्टम। तो हम देखते हैं इसमें पहला टॉपिक हमारा रोल ऑफ कंप्यूटर्स इन इंडस्ट्री। आज हम जहाँ भी देखें कंप्यूटर को, अगर इंडस्ट्री में देखें तो अधिकतर जगह कंप्यूटर कंट्रोल ही होता है। जैसे हम देखते हैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, तो मैन्युफैक्चरिंग में हमारा कंप्यूटर का क्या रोल है। मैन्युफैक्चरिंग में हम देखें रॉ मटेरियल के कैलकुलेशन से लेके फिनिश प्रोडक्ट तक जो भी हमारी असेंबली लाइन पे जाती है और जो भी हमारी मार्केटिंग के लिए जाती है, तो सबका डाटा हमारा किस पे आता है। कंप्यूटर अगर रहता है तो उस पर हमारा कंप्यूटर पे डाटा आता रहता है। और हम रॉ मटेरियल की बात करें डिजाइनिंग की, तो डिजाइनिंग भी हम किस पे करते हैं, कंप्यूटर पे ही पहले डिजाइनिंग करते हैं, उसके बाद फिर हम सिमुलेशन और विजुअलाइजेशन करते हैं। उस पर हम फोर्स लगा के पहले ही देख लेते हैं, पहले ही सिमुलेट करके देख लेते हैं कि हमारा फाइनल प्रोडक्ट कैसे बनेगा। प्रोडक्ट बनने से पहले ही हम उसको देख लेते हैं कि ये कैसे काम करेगा और कैसे हमारा बनेगा। वर्चुअली इसे देख लेते हैं, जो भी फोर्स है हमारा वर्क काम करेगा, हमारा जो भी प्रोडक्ट बन रहा है वो प्रॉपरली वर्क करेगा कि नहीं करेगा, ये हम देख लेते हैं पहले ही। तो यहाँ पर कंप्यूटर का हमारा यूज है। और एसेट ट्रैकिंग में अगर हम बात करें तो एसेट ट्रैकिंग में अगर कुछ भी चीज़ हम ट्रैक कर रहे हैं, जैसे अगर हमारा, जैसे हम कोई भी सामान मंगाते हैं, तो अमेजन से, जैसे अमेजन या फ्लिपकार्ट से हम कोई भी सामान मंगाते हैं तो हमारा क्या होता है, वो कुरियर वाली फैसिलिटी दी जाता है। और कुरियर वाली फैसिलिटी पे हमारा क्या रहता है, तो वहाँ पर हमें एक ट्रैकिंग आईडी मिलती है जिससे हम ट्रैक कर सकते हैं प्रोडक्ट को अपने की कहाँ आया। तो ये फैसिलिटी हमारा कंप्यूटर के थ्रू ही डाटा अपलोड कर दिया जाता है क्लाउड पे। और क्लाउड से हमारा क्या होता है कि हमारे जो भी हम ट्रैक करते हैं वो हमें मिलता रहता है, पता चलता रहता है। हम किसी भी कोने में रहे, हमें पता चलता है कि हमारा सामान कहाँ है, कहाँ पहुँच रहा है। और जैसे अगर हम प्रोडक्शन कंपनी की बात करें, तो कंपनी में हमें ये पता चलता रहता है कि आज हमारा कितना मैन्युफैक्चरिंग हुआ है, आज कितने प्रोडक्ट हमारे डिस्पैच हो गए हैं, कितने प्रोडक्ट हमारे हमारे पहुंच गए हैं। तो ये सब हम देख सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं। और सिमुलेशन एंड विजुअलाइजेशन की बात करें तो हम कोई भी प्रोडक्ट बनने से पहले हम सिमुलेट करते हैं, सिमुलेट करा के उसे वर्चुअली देख लेते हैं, ताकि कोई कई सारे प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं जिनको बनाना हमारा हमें काफ़ी कॉस्टली होता है। तो अगर हम फाइनली अगर हमारा फेल हो जाता है तो हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, पहले ही सिमुलेट करके देख लेते हैं कि हमारा कैसे वर्क करेगा। और कई सारी चीज़ें हैं, जैसे मिसाइल्स हो गए, हेलीकॉप्टर हो गए, तो ये सब की ट्रेनिंग जो है, और मिसाइल्स जैसे हमारा कैसे काम करेगा, तो ये सब विजुअली देख लेते हैं क्योंकि इसमें काफ़ी पैसा लगता है। इसे हम पहले ही सिमुलेट कर लेते हैं। और कई सारे जैसे ट्रेनिंग्स हैं हमारे, जैसे अगर कोई भी हमारा स्पेस क्राफ्ट में अगर जाता है, स्पेस इंडस्ट्री की बात करें, तो उसमें हम पहले सिमुलेट करके देख लेते हैं। सिमुलेशन, विजुअलाइजेशन और सिमुलेशन होता है हमारा कि अंतरिक्ष में कैसे वर्क करना है, कैसे काम करना है। अगर कोई भी अगर हमारा जा रहा होगा, अगर हमारा स्पेस में एस्ट्रोनॉट अगर जा रहा होगा, तो हम ऐसे ऐसे काम करते हैं, पहले सिमुलेशन, उसका सिमुलेशन और विजुअलाइजेशन कर लेते हैं किसी भी प्रोडक्ट का। जैसे हमारा पनडुब्बी है बना रहे हैं, तो उसे हम पहले सिमुलेट कर देंगे और उसके बाद विजुअलाइज करके हम देखेंगे कि हमारा सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस, हमारा मतलब मेंटेनेंस हमारा कब करना है, हमें बताता रहता है कि मेंटेनेंस कब करना है, अब मेंटेनेंस का टाइम आ गया है। तो ये सब चीज़ें हमें पहले से ही मतलब सेट रहती है कि इतना अगर हमारा आउटपुट इतना आ रहा है, ऐसा आ रहा है, मतलब थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है, तो हमें इतने समय बाद मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ेगी। अगर हमारी एफिशिएंसी में थोड़ा बहुत अंतर हो रहा है तो हमें कितने समय बाद मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ेगी, या हमारा अभी काम कर रहा है सही से तो कितने समय बाद, ये सब हमारा मेंटेनेंस पता चलता है, कंप्यूटर से पता चल जाता है। और एम्प्लॉय सेफ्टी की बात करें तो काफ़ी सारे चीज़ें हमारे काम करते हैं कंप्यूटर से, जैसे हमारे सेफ्टी अलार्म हो गए और कई सारी चीज़ें हैं जो हमारे कंट्रोल होते हैं कंप्यूटर से, डायरेक्ट इंडस्ट्री में कंप्यूटर से कंट्रोल होते हैं। और ऑटोमेटेड डॉक्यूमेंटेशन, हमारा कोई भी डॉक्यूमेंटेशन है, डॉक्यूमेंटेशन का काम है, उसको ऑटोमेटिकली अपलोड करना। और कुछ भी चीज़ भेजना, हमारा डाटा शीट भेजना, हमारे कितने प्रोडक्ट बन रहे हैं, कितने क्या हो रहा है, सबके डाटा डॉक्यूमेंटेशन बनाना, ये सब हमारे किसके काम है, कंप्यूटर से बहुत ईजिली हो जाता है इंडस्ट्री में। तो अब बात करते हैं मैग्नेटिक टेप मैन्युफैक्चरिंग की। तो मैग्नेटिक टेप जनरली हम देखेंगे कि हमारे पहले वीडियो कैसेट आते थे और हमारे जो ऑडियो टेप आते थे उसमें हमारा मैग्नेटिक टेप लगा रहता था। अब की बात करें तो अब हम देखेंगे कि हमारे जो अगर हम बात करें तो हमारे पास जो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड्स होते हैं उसमें हमारे लगे रहते हैं। और जो हमारे ऑटोमेटिक गाइडेड व्हीकल होते हैं, तो उसमें भी वो भी एक टेप पे हमारे फॉलो करते हैं। तो वो टेप हमारा क्या है, मैग्नेटिक टेप होता है जिसको वो फॉलो करते रहते हैं। तो उसमें हॉल इफेक्ट सेंसर लगा रहता है जो उसे बताता रहता है, तो उसी की वजह से वो फॉलो करते हैं हमारे।
तो बात करते हैं ये टेप बनते कैसे हैं। तो देखते हैं मैग्नेटिक टेप मैन्युफैक्चर इज ए सब कैटेगरी ऑफ द इंडस्ट्रियल पेपर कोटिंग। तो ये हमारा सब कैटेगरी है इंडस्ट्रियल पेपर कोटिंग का, विच इंक्लूड्स द कोटिंग ऑफ द फॉइल और प्लास्टिक फिल्म। तो ये इसमें क्या होता है, फॉइल और फिल्म होता है जिसके ऊपर हमारी कोटिंग की जाती है। इन द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस a mixture of magnetic particles, resins and the solvent is coated on the thin plastic film। तो इसमें क्या होता है कि हमारा जो थिन प्लास्टिक फिल्म होता है उसके ऊपर हम मैग्नेटिक पार्टिकल्स, रेजिन्स और सॉल्वेंट हम कोटेड करते हैं उस पर, प्लास्टिक फिल्म के ऊपर, जिसको कि हम वेब कहते हैं। एंड मैग्नेटिक टेप इज यूज लार्जली फॉर ऑडियो एंड वीडियो रिकॉर्डिंग एंड द कंप्यूटर इंफॉर्मेशन स्टोरेज। तो हम पहले क्या करते थे कि फ्लॉपी डिस्क भी हमारी बनती थी, ऑडियो ही बनती थी और वीडियो रिकॉर्डिंग भी इस पर होती थी, तो वहाँ पर हम मैग्नेटिक टेप का यूज करते थे। अदर यूजेज इंक्लूडिंग मैग्नेटिक कार्ड्स, क्रेडिट कार्ड्स, बैंक ट्रांसफर रिबन्स, इंस्ट्रूमेंटेशन टेप एंड द डिक्टेशन टेप। तो ये सब में हमारे यूज होते हैं, जैसे क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, यूटीसी हो गए, ये सब में हमारे यूज होते हैं। द प्रोसेस ऑफ द मैन्युफैक्चरिंग टेप कंसिस्ट ऑफ, तो इसके मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में हमारा क्या क्या कंसिस्ट होता है। मिक्सिंग द कोटिंग इंटीग्रेंट्स, तो हमें जो कोटिंग इंग्रेडिएंट्स मिलाने पड़ते हैं, उसे हम मिक्सिंग करते हैं। उसके बाद हम कंडीशनिंग ऑन द वेब, तो हम उस पर वेब पे हमारे जो फिल्म होता है उस पर हम लगाते हैं और अप्लाई कोटिंग टू द वेब, और वेब पे हम लगाते हैं और ओरिएंटेड द मैग्नेटिक पार्टिकल्स, और मैग्नेटिक पार्टिकल्स को ओरिएंट करते हैं और डाइंग द कोटिंग इन द डाइंग ओवन। तो इससे हम कोटिंग को अच्छे से हमारा उस पर लग जाए तो इसके लिए हम उसको क्या करते हैं, ड्राई करते हैं। फिनिशिंग द टेप बाय द कैलेंडरिंग एंड रीवाइंडिंग, स्लीटिंग, टेस्टिंग एंड पैकेजिंग। तो हमारा इसके बाद फाइनल प्रोडक्ट, फाइनली क्या होता है कि फिनिशिंग होता है, टेप की कैलेंडरिंग करते हैं और रीवाइंडिंग करते हैं और स्लीटिंग करते हैं जिस भाग में हमें चाहिए, और जैसा हमें चाहिए टेप, जिस तरह से हमारे रिक्वायरमेंट है उस तरह से हम उस टेप को फाइनली चेंज कर लेते हैं अपने, जिस तरह का हमें चाहिए रहता है, जिस तरह का हमें रिक्वायरमेंट होता है उस हिसाब से हम इसे चेंज कर लेते हैं और फाइनली टेस्ट करते हैं, उसके बाद हम पैकेजिंग कर लेते हैं। अब बात करते हैं कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग की। तो कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग इज डिफाइंड एज एनी डिजाइन एक्टिविटी दैट इन्वॉल्व द इफेक्टिव यूज ऑफ कंप्यूटर सिस्टम टू क्रिएट, मॉडिफाई, एनालाइज, ऑप्टिमाइज एंड डॉक्यूमेंट एंड इंजीनियरिंग। तो हमारा किस में क्या यूज होता है, तो हमारा डिजाइन में यूज होता है, क्रिएट करने में, किसी भी चीज़ को अगर हम बना रहे हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं, उसकी डिजाइनिंग करते हैं। अगर डिजाइनिंग में फर्दर हमें कुछ चेंज करना है तो उसे मॉडिफाई करेंगे, उसके बाद एनालाइज करेंगे, उस पर फोर्स लगा के हमारा कैसे वर्क करेगा, रियल में कैसे वर्क करेगा, तो उस पर हम पहले से ही कई सारे एनालिसिस करते हैं। उसके बाद हम ऑप्टिमाइज करेंगे कि जैसे अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो हमारा प्रोडक्ट ऑप्टिमल है कि नहीं, ऑप्टिमम वैल्यू आ रही है कि नहीं। अगर हम स्पीड की बात करें तो हमारे क्या चीज़ हमारे फैक्टर इसमें चेंजेस करें कि हमारी स्पीड ऑप्टिमाइज हो जाए, तो ऑप्टिमाइजेशन का काम करते हैं। एंड डॉक्यूमेंटेशन, उसके बाद हम फाइनल ड्राइंग बनाते हैं और उसके बाद इंजीनियरिंग वर्क के लिए उसे बनाते हैं। तो जिस तरह हमारे इंजीनियरिंग में काम है, फाइनल इंजीनियरिंग ड्राइंग बनाते हैं डॉक्यूमेंटेशन करके। एंड कैड इज द मोस्ट कॉमनली एसोसिएट विद द यूज ऑफ एन इंटरेक्टिव कंप्यूटर ग्राफिक सिस्टम रिफर टू एज ए कैड सिस्टम। तो हमारा एसोसिएट किससे होता है कि ग्राफिक सिस्टम से हमारा रिफर होता है, और कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग रिफर एज ए कंप्यूटर, जिसको कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग कहते हैं। और हमारा अगर ये मैन्युफैक्चरिंग और हमारा डिजाइनिंग साथ में हो रहा है तो अगर हमारा दोनों से एक दूसरे से रिलेटेड होता है तो हमारा कैड और कैम कहते हैं। यूज इस सिस्टम इंक्लूड्स मैन्युफैक्चरिंग एप्लीकेशंस एज वेल एज डिजाइन एप्लीकेशन। तो हमारा मैन्युफैक्चरिंग एप्लीकेशंस में हमारे अगर यूज हो रहा है और साथ ही साथ डिजाइन में यूज हो रहा है तो इसे कैड कैम हम कहते हैं। अब कैड कैम की बात करते हैं। तो मेथड ऑफ द मैन्युफैक्चरिंग अ प्रोडक्ट इज डायरेक्टली फंक्शन ऑफ डिजाइन। तो किसी भी चीज़ का अगर हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो डायरेक्टली हमारा फंक्शन किससे होता है, डिजाइन से। किसी भी चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग डायरेक्टली डिजाइन से रिलेटेड होती है। विद द कन्वेंशनल प्रोसेस प्रैक्टिसिंग सो मैनी ईयर्स इन द इंडस्ट्री, इंजीनियरिंग ड्राइंग वर प्रिपेयर्ड बाय द डिजाइन ड्राफ्टमैन। तो हमारे जो पहले जो इंजीनियरिंग ड्राइंग बनाई जाती थी वो हमारा क्या बनाता था, ड्राफ्टमैन जो होता था वो हमारी इंजीनियरिंग ड्राइंग बनाती थी। उसके बाद क्या होता था कि यूज बाय द मैन्युफैक्चर इंजीनियर टू डेवलप द प्रोसेस प्लान। उसके बाद उस ड्राइंग को देख के हमारा क्या करता था, मैन्युफैक्चर इंजीनियर जो होता था उस हिसाब से हमारा क्या करता था, प्रोसेस को हमारा प्लान करता था। एंड द एक्टिविटीज इन्वॉल्व इन द डिजाइनिंग द प्रोडक्ट वर सेपरेटेड फ्रॉम द एक्टिविटीज
एसोसिएटेड विद द प्रोसेस प्लानिंग। उसके बाद वो क्या करता था, डिजाइनिंग प्रोडक्ट को हमारा क्या करता था सेपरेट फ्रॉम हमारा प्रोसेस प्लान कैसे करना है, उसके बाद उसके अनुसार वो प्रोसेस को प्लान करता था। तो जनरली जो हमारा ये प्रोसेस होता था वो क्या होता था, हमारा 2 स्टेप प्रोसेस होता था कि पहले हमारा ड्राफ्टमैन डिजाइन बनाए, उसके बाद फिर हम फाइनली हमारा जो मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियर होगा वो प्रोसेस को हमारा प्लान करेगा, जो कि हमारा टाइम कंज्यूमिंग होता था, जो कि और डुप्लीकेट द एफर्ट ऑफ द डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग पर्सनल, जो कि दोनों के लिए हमारा डुप्लीकेट करना पड़ता था, दोनों से एफर्ट करना पड़ता था, डिजाइनिंग के साथ साथ हमारा मैन्युफैक्चरिंग पर्सनल से भी। और जो कैड कैम हमारा है क्या, इस डायरेक्ट लिंक हमारा बनाता है, इस्टेब्लिश करता है डायरेक्ट लिंक बिटवीन द प्रोडक्ट डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग। तो कैड और कैम क्या है, हमारा लिंक करता है हमारा डिजाइन को और हमारा मैन्युफैक्चरिंग को, दोनों को आपस में जोड़ता है। इट इज द गोल ऑफ कैड कैम not only to automate the certain phase of design and a certain phase of manufacturing, but also automate the transition from the design to the manufacturing। तो ये केवल मैन्युफैक्चरिंग और डिजाइन को ही आपस में नहीं जोड़ता है, इन बिटवीन जो हमारे प्रोसेस रहते हैं उसको भी हमें क्या करता है, रिलेट करता है एक दूसरे से। इन द आइडियल कैड कैम सिस्टम इट इज पॉसिबल टू टेक द डिजाइन स्पेसिफिकेशन ऑफ द प्रोडक्ट is reside in the CAD database and convert automatically into the process plan for making the product। तो हम जो डिजाइन इसमें डालते हैं हमारे CAD में, जो डाटाबेस में हमारा होता है, उसके बाद फाइनली वो ऑटोमेटिकली हमारा कन्वर्ट हो जाता है प्रोसेस प्लान में, हमारा कैसे हमें प्रोसेस करना है वो ऑटोमेटिकली उस हिसाब से हमारा सॉफ्टवेयर के थ्रू वो कन्वर्ट हो जाता है कि हमें प्रोसेस प्लानिंग अपने आप कन्वर्ट हो जाता है, प्रोसेस कैसे हमें प्लान करना है। मच ऑफ द procession might be accomplished on the numerically controlled machine tool as a part of the process plan। The NC part program is generated automatically by the CAD CAM system। तो हमारे जिस हिसाब से डिजाइन होते हैं तो सॉफ्टवेयर से क्या होता है कि ऑटोमेटिकली जो हमारे होते हैं कैसे पार्ट प्रोग्राम में हमें चेंज करना है, वो ऑटोमेटिकली हमारे सॉफ्टवेयर से पार्ट प्रोग्राम में डिजाइन के अकॉर्डिंग चेंज हो जाते हैं। और वो प्रोग्राम क्या होता है कि जो हम डिजाइन डालें वो हमारा पार्ट प्रोग्राम में चेंज हो गया सॉफ्टवेयर के थ्रू, और वो सॉफ्टवेयर हमारा जो मशीन टूल है उसमें हम डाउनलोड कर लेते हैं। Hence, under this arrangement, the product design, NC programming and the physical production are implemented by the computer। तो हमारा क्या हो गया, जो डिजाइन हमारा हो गया, जो हमने डिजाइन किया, और NC प्रोग्रामिंग जो हुआ, और फिजिकल जो हमारा प्रोडक्ट बन रहा है, फिजिकल प्रोडक्शन, सारे आपस में क्या हो गए, रिलेटेड हो गए, एक दूसरे से रिलेट हो गए। और CAD CAM denotes the integration of the design and manufacturing activity by means of computer system। तो CAD जो हमारा क्या कर रहा है, इंटीग्रेट कर रहा है सारे को, डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी को कंप्यूटर सिस्टम के माध्यम से। अब बात करते हैं कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग की। तो कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग इंक्लूड आर द इंजीनियरिंग फंक्शंस ऑफ द CAD CAM, बट इट आल्सो इंक्लूड द फर्म बिजनेसेस फंक्शन दैट आर रिलेटेड टू द मैन्युफैक्चरिंग। तो हमारे जो ये है केवल कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग है, जैसे CAD CAM हमारा डिजाइन और हमारा मैन्युफैक्चरिंग को रिलेट कर रहा था, ये केवल मैन्युफैक्चरिंग तक ही सीमित नहीं है, डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग तक ही सीमित नहीं है, ये हमारे बिजनेस फंक्शन को भी रिलेट करता है मैन्युफैक्चरिंग से। द आइडियल CIM system applies the computer on the communication technology to the operation function and the information processing function in the manufacturing from the order received through the design and the production to product shipment। तो हमारा क्या करता है कि हमारे कितने प्रोडक्ट बन रहे हैं, कितने प्रोडक्ट हमारे जा रहे हैं, कितने प्रोडक्ट शिप हो गए हैं, कितने की ऑर्डर हमारी आई है, तो सारे प्रोडक्शन सिस्टम को हमारा एक पूरे बिजनेस फर्म को ये कंट्रोल हमारा करता है क्या, कंप्यूटर इंटीग्रेटेड सिस्टम हमारा। अगर सारे को हम एक दूसरे से लिंक करते हैं तो हमारा क्या बनता है, कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग। डिजाइन मैन्युफैक्चरिंग से लेके हमारा जो भी हमारा प्रोडक्शन हो रहा है, शिपमेंट हो रहा है, कितने ऑर्डर आ रहे हैं, तो ये सबको रिलेट करता है हमारा कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग। अब ग्रुप टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। तो ग्रुप टेक्नोलॉजी में हमारा क्या होता है कि हमारे जो सिमिलर पार्ट्स जो होते हैं तो उसको हम क्या करते हैं, एक जगह एक ग्रुप बनाते हैं। तो देखते हैं इसमें, ग्रुप टेक्नोलॉजी इज द मैन्युफैक्चरिंग फिलॉसफी इन विच द सिमिलर पार्ट आर आइडेंटिफाइड एंड ग्रुप टुगेदर टू मेक द एडवांटेज ऑफ देयर सिमिलरिटीज इन डिजाइन एंड प्रोडक्शन। तो इसमें क्या करते हैं हम, ग्रुप टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं कि सिमिलर टाइप के जो भी प्रोडक्ट होते हैं उनको हम उनका एडवांटेज लेने के लिए हम क्या करते हैं, उनको एक ग्रुप में बनाते हैं ताकि डिजाइन और प्रोडक्शन में हमको इसका एडवांटेज मिल सके।
सिमिलर पार्ट आर अरेंज इनटू द पार्ट फैमिलीज। तो सिमिलर जो एक तरह के पार्ट होंगे उसको हम क्या करेंगे, एक पार्ट फैमिली में डिवाइड कर लेंगे, वेयर ईच पार्ट फैमिली प्रोसेस से सिमिलर डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग कैरेक्टरिस्टिक। तो हम जो पार्ट फैमिली बना रहे हैं उसके हमारे सिमिलरिटी किसमें होनी चाहिए, डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग कैरेक्टरिस्टिक में सिमिलरिटीज होनी चाहिए, वैसे वो हम एक पार्ट फैमिली में हम डिवाइड कर लेंगे। जैसे कि एग्जांपल में इसमें कहा है कि अ प्लांट प्रोड्यूसिंग द 10,000 डिफरेंट पार्ट्स नंबर्स may be able to group the vast majority of these part into a 30 or more distinct families। तो हमारे 10,000 जो प्रोडक्ट है, डिफरेंट नंबर ऑफ पार्ट्स हैं, उसको क्या किया है कि ग्रुप करके हमारा 30 और 40 डिस्टिंक्ट फैमिली में हमारा अलग कर लिया गया है। इट इज़ रीजनेबल टू बिलीव दैट द प्रोसेसिंग ऑफ ईच मेंबर ऑफ द गिवन फैमिली इज सिमिलर। तो इसमें हमारा ये देखा गया है कि हमारे जो सिमिलर फैमिली के हैं उनको सिमिलर फैमिली के जो मेंबर हैं उनको एक ग्रुप में हमारा बांट लिया गया है। एंड दिस शुड रिजल्ट इन मैन्युफैक्चरिंग इफिशिएंसी। तो हमारे मैन्युफैक्चर जो है इफिशियंट हो रही है, इफिशियंसी हमारी मैन्युफैक्चरिंग की बढ़ जा रही है ऐसे ग्रुपिंग करने से। These efficiencies are generally achieved by the arranging the production equipment into the cells to facilitate work। तो हमारा क्या होगा कि जैसे एक टाइप के प्रोडक्ट को है, एक ही टाइप की हमारी मशीनिंग होनी है, तो इसको सारे को ग्रुप कर लेंगे और सारे को एक ही प्रोडक्शन सिस्टम पे हम भेजते रहेंगे, लाइन पे भेजते रहेंगे। तो जिससे क्या होगा कि हमारा आसान हो जाएगी चीज़ें, हमारा एफिशिएंसी हमारी काफ़ी बढ़ जाएगी। और ऑर्गेनाइज द प्रोडक्शन इक्विपमेंट इनटू मशीन सेल वेयर द each cell specialized into production of the part family which called the cellular manufacturing। तो हमारा सारे अरेंजमेंट करना एक सेल में हमारे भेजना एक ही पार्ट फैमिली को, और उस हिसाब से हमारा प्रोडक्शन सिस्टम हमारा स्पेशलाइज करना है इस सेल को, तो वो हमारा क्या कहलाता है, सेलुलर मैन्युफैक्चरिंग कहलाता है। तो बेनिफिट्स देख लेते हैं ग्रुप टेक्नोलॉजी के क्या क्या हमारे। जीटी हमारा प्रमोट्स करता है स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ द टूलिंग फिक्चर एंड सेटअप्स। तो हमारा जो टूल है, फिक्चर्स हैं, इसके सेटअप में हमारी आसानी हो जाती है, स्टैंडर्ड हमारा प्रमोट करता है इसको। और मटेरियल हैंडलिंग हमारा रिड्यूस हो जाता है, हमारा हैंडलिंग का जो है सारे एक ही टाइप के प्रोडक्ट एक जगह जा रहे हैं, तो हमारे हैंडलिंग सिस्टम में काफ़ी हमारी सुविधा होती है, ताकि हमारा जो हैंडलिंग कॉस्ट है वो हमारा कम हो जाता है और हमारा टाइम जो है वो हमारा बच जाता है। द प्रोसेस प्लानिंग एंड प्रोडक्ट शेड्यूलिंग आर सिंप्लीफाइड। तो हमारा प्रोडक्ट जो शेड्यूल कर रहे हैं मैन्युफैक्चर करने का, वो सिमिलर टाइप के प्रोडक्ट हैं तो हमारे आसान हो जाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल हो जाते हैं। और सेटअप टाइम हमारा क्या होता है, रिड्यूस हो जाता है, तो रिजल्टिंग इन द मैन्युफैक्चरिंग लीड टाइम, लोअर मैन्युफैक्चरिंग लीड टाइम। तो हमारा मैन्युफैक्चरिंग जो भी प्रोडक्ट बनने का हमारा टाइम है वो क्या होगा, हमारा कम टाइम होगा, और हमारा जो भी प्रोडक्ट अगर हमारा ऑर्डर आता है तो वो कम से कम टाइम में हम सप्लाई कर सकेंगे उसे बना के। वर्क इन प्रोसेस रिड्यूस। जो हमारा रहता था प्रोसेस में ही, जो हमारा बीच में ही फंसा रहता था, प्रोसेस हो रहा है एक दूसरा प्रोसेस, वर्क इन प्रोसेस हमारा रिड्यूस हो जाता है। वर्कर सेटिस्फैक्शन यूजुअली इम्प्रूव व्हेन वर्कर कोलैबोरेट इन जीटी सेल। तो वर्कर का सेटिस्फैक्शन जो होता है वो इम्प्रूव होता है कि अगर वो ग्रुप टेक्नोलॉजी में हमारा काम करते हैं। हायर क्वालिटी वर्क इज एकम्प्लिश। तो हमारा जो वर्क होता है वो काफ़ी हाई क्वालिटी का होता है, तो इससे हमारा वर्क जो है अच्छे क्वालिटी का, हमारा जो प्रोडक्ट है अच्छे क्वालिटी का बनता है। अब बात करते हैं एफएमएस का। तो एफएमएस की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम। तो देखते हैं इसे। इज ए मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम इन विच देयर इज सम अमाउंट ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी दैट अलाउ द सिस्टम टू रिएक्ट इन द चेंज वेदर प्रिडिक्टेड और अनप्रिडिक्टेड। तो हमारा जो भी चेंज होता है, जैसे मैन्युफैक्चरिंग में जैसे आप देखें तो फ्लेक्सिबिलिटी क्या मतलब है कि हमारा जैसे कोई सिस्टम में अगर चेंज आ रहा है, किसी की डिमांड ज़्यादा हो रही है, तो उस हिसाब से हम अपने सिस्टम को हम मेंटेन कर ले और उस हिसाब से हम वो प्रोडक्ट बनाने लगे। तो इस चीज़ को कहते हैं फ्लेक्सिबिलिटी। हमारी मैन्युफैक्चरिंग में फ्लेक्सिबिलिटी आ रही है जिस हिसाब से हमारा करंट ट्रेंड चल रहा है। और ये भी अनुमान लगाना कि प्रिडिक्टेड मतलब हम प्रेडिक्ट कर ले रहे हैं कि हमारा ये चीज़ होने वाला है अगले कुछ सालों में, तो उस हिसाब से हम चेंज करके प्रोडक्ट बनाने लग रहे हैं। और जैसे अनप्रिडिक्टेड का मतलब है कि हमारा एकाएक कोई डिमांड आ गया, अलग डिजाइन आ गया, किसी पर्सन को अगर हमारे अलग प्रकार का चीज़ें पसंद है तो उस हिसाब से भी वो हमारा बना दे प्रोडक्ट। तो फ्लेक्सिबिलिटी है कि जैसे कई पर्सन है, कई लोगों को अलग अलग कलर का पेन पसंद है,
चाहे अलग अलग मॉडल का पेन पसंद है, पेन की बात करें तो वो हमारा फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में क्या है कि जैसे डिमांड आ रही है हमारी तो उस हिसाब से वो बना दे हमारा। The flexibility is the generally considered into the two categories which both contain the numerous subcategories। तो हमारा जनरली जो दो कैटेगरी में डिवाइड होता है, पहला राउटिंग फ्लेक्सिबिलिटी विच कन्वर्ट द सिस्टम्स एबिलिटी टू चेंज टू द प्रोडक्ट न्यू प्रोडक्ट टाइप एंड एबिलिटी टू चेंज द ऑर्डर ऑफ द ऑपरेटर्स एग्जीक्यूट ऑन पार्ट्स। तो ये राउटिंग फ्लेक्सिबिलिटी क्या होती है, कन्वर्ट सिस्टम, तो हमारा जो नया प्रोडक्ट है उसको हमारा कैसे चेंज करना है नए प्रोडक्ट में, जो हमारा प्रोडक्शन सिस्टम उसको नए प्रोडक्ट अगर हमारा आ रहा है तो उसको कैसे चेंज करना है, और हमारा ऑर्डर जो प्रोडक्ट आ रहा है उसके ऑर्डर को हमें कैसे चेंज करना है। अगर हमारा दूसरा प्रोडक्ट आ रहा है तो ऑर्डर ऑपरेशन हमारा कैसे चेंज करना है, पार्ट पे कैसे एग्जीक्यूट करना है, तो उसमें आता है राउटिंग फ्लेक्सिबिलिटी। और दूसरा आता है सेकंड कैटेगरी कॉल्ड द मशीन फ्लेक्सिबिलिटी which consists of the ability to use the multiple machine to perform the same operation on a part as well as the system's ability to absorb the large scale change such as in volume, capacity और capability। तो जैसे ही अगर हम इसकी बात करें मशीन फ्लेक्सिबिलिटी की, तो जैसे ही हमारा अगर ह्यूज अमाउंट आ रहा है किसी भी चीज़ का बनने के लिए, तो हम उस हिसाब से कैसे फ्लेक्सिबल हो पा रहे हैं कि हम उस डिमांड को मीट कर पा रहे हैं। और राउटिंग में हमारा क्या है कि हमारा जो अलग वैरायटी का आ रहा है तो उसको हम कैसे बना लें, कैसे ऑपरेशन हम चेंज करें और एग्जीक्यूट करें कि हम वो पार्ट जो चेंज पार्ट आ रहा है वो उसको हम कैसे बना लें। तो ये जनरली दो टाइप की होती है, एक राउटिंग हो गया, एक मशीन फ्लेक्सिबिलिटी हो गई। तो मोस्ट ऑफ द एफएमएस कंसिस्ट ऑफ, जनरली हमारे एफएमएस है वो तीन चीज़ें मोस्टली होता है। तो पहला होता है वर्क मशीन्स विच आर द ऑफन ऑटोमेटेड सीएनसी मशीन आर कनेक्टेड बाई। तो हमारा एफएमएस सिस्टम जो है उसमें हमारा क्या, पहला चीज़ें क्या होना चाहिए, वर्क मशीन यानी कि सीएनसी मशीन जैसे ऑटोमेटिक मशीन होनी चाहिए। और दूसरा क्या है कि मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम होना चाहिए टू ऑप्टिमाइज द पार्ट फ्लो, जो कि पार्ट फ्लो को हमारा ऑप्टिमाइज करे। तो मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम में हमारा क्या होना चाहिए, एजीवी होना चाहिए, और जैसे ऑटोमेटिक हमारे जो क्रेन्स होते हैं जो प्रोडक्ट लेके जाते हैं तो वो सब के होने चाहिए। मतलब मैनुअली हमारा मटेरियल हैंडलिंग जो है वो मैनुअली नहीं होना चाहिए, तो हम उसको एफएमएस के कैटेगरी में डालेंगे। और हमारा सेंट्रल कंप्यूटर कंट्रोल होना चाहिए जो कि कंट्रोल करे मटेरियल के मूवमेंट को, और कैसे मशीन में फ्लो रहा है प्रोडक्ट, और कैसे हमारा मटेरियल कहाँ से कहाँ जा रहा है, कहाँ से कहाँ हमारा प्रोडक्ट कैसे फ्लो रहा है। तो सारा सेंट्रल कंट्रोल होना चाहिए कि कितने डिमांड आ रहे हैं, उस हिसाब से फिर हमें वॉल्यूम कितने बनाने हैं तो उस हिसाब से हम कैलकुलेशन कर सकें। अगर हमारा नया प्रोडक्ट आ रहा है तो हम उस हिसाब से उसका शेड्यूलिंग कर सकें, ऑपरेशन क्या क्या होने हैं उस हिसाब से कंट्रोल कर सके। तो ये सारे एक सेंट्रल कंप्यूटर से हमारा कंट्रोल होना चाहिए। तो ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें जो फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में होनी चाहिए। अब देखते हैं एडवांटेज क्या क्या है। तो इसके पहले एडवांटेज हमारा मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट हमारा रिड्यूज होता है, लोअर कॉस्ट पर यूनिट प्रोड्यूस हमारा कम होता है, और ग्रेटर लेबर प्रोडक्टिविटी हमारी बढ़ती है। तो लेबर की हमारी प्रोडक्टिविटी काफ़ी बढ़ जाती है, और मशीन की एफिशिएंसी हमारी बढ़ जाती है, और क्वालिटी इंप्रूव हो जाता है। सिस्टम की रिलायबिलिटी हमारी इंप्रूव हो जाती है, यानी कि सिस्टम अगर में हमारा ज़्यादा भी लोड पड़ रहा है तो सिस्टम हमारा सही से वर्क कर ले रहा है, उस चीज़ को हैंडल कर ले रहा है, रिलायबल है हर समय के लिए, मतलब कैसे भी सिचुएशन आ रही है तो वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है। रिड्यूस द पार्ट इन्वेंट्रीज, तो हमारे जो अगर हमारा डिमांड और सब कुछ कम्प्लीटली अगर सही टाइम पर लीड टाइम मैन्युफैक्चरिंग लीड टाइम कम है तो हमारा इन्वेंट्रीज भी हमारा कम होंगी। इसकी वजह से हमारा इन्वेंट्री क्या होता है, रिड्यूज हो जाता है। अडेप्टिव टू द कैड कैम ऑपरेशन, तो ये हमारा क्या होता है, डिज़ाइन और हमारा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हमारा अडेप्टिव होता है हमारा। और शॉर्टर द लीड टाइम हमारा कम होता है, इफिशिएंसी हमारी इम्प्रूव होती है, और प्रोडक्शन रेट हमारा बढ़ जाता है। और डिसएडवांटेज की बात करें तो ये हमारा सेटअप कॉस्ट इसकी महंगी पड़ती है, और हमारा प्री प्लान करना पड़ता है, और स्किल लेबर की हमें ज़रूरत पड़ती है। कॉम्प्लिकेटेड ये सिस्टम काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, और मेंटेनेंस हमारा प्रॉपर मेंटेनेंस रखना कॉम्प्लिकेटेड पड़ता है। थैंक यू वेरी मच।